हमारी छोरी ये आज दिनांक को करीब 7 बजे ग्राम खैरी खुर्द भ्रमण के दौरान मस्जिद के अंदर भीड़ दिखी। मस्जिद के अंदर चेक करने पर 40 मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति नमाज पढ़ते दिखे, जिनमें बिना मास्क लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ना करते हुए वह 144 के आदेश की अवहेलना करते हुए पाए गए, जो इनके विरुद्ध धारा 188-269 IPC एवं अन्य अधिनियम, जिसमें आपदा प्रबंधन अधिनियम, एपिडेमिक एक्ट एवं मध्य प्रदेश पब्लिक हेल्थ एक्ट के तहत कार्यवाही की गई है। रात में चली थी गाड़ी 10 बजे के करीब, वो सामान ये लेकर आ रही है पानीपत, अम्बाला, लुधियाना, पठानकोट और ये जम्मू लास्ट स्टेशन है। सब जगह डिलीवरी उतरा है, माल अनलोडिंग हुआ है और मेडिसिन सब की सामान आ रहे हैं। और ये अभी 16 तारीख तक का मैसेज है कि ट्रेन चलेंगी और इसमें J&K का ही सामान ज़्यादातर यहाँ पर जो भी आएंगे मेडिसिन के सामान ही आएंगे। मेडिसिन के अलावा और क्या क्या इसमें? अभी तक सर अभी कोई मैसेज नहीं, मेडिसिन में है सैनिटाइजर, मास्क और जो दवाइयां सब होंगी वही आना है। Thank you.
The figures as of today are such that we have 132 confirmed cases in the state, out of which 11 people have died. Total samples we have collected so far is 2,877. Now here is the problem for a state with 28 million people. 2,877 is not much. Problem is that initially there were only three sources of testing. One was our medical college in Amritsar, one in Patiala, and one, of course, the PGI in Chandigarh. Subsequently, we took it up with the government. Now two private colleges in Ludhiana, the Christian Medical College and the TDH. These three we have asked now for them to be permitted so that testing is going to improve. In addition to this, now with these new test kits that are coming, we test the positive or negative antigens. That is, hopefully we will have them this Monday or Tuesday coming, and then we can do mass testing. But then they're not supposed to be very reliable, but in any case, it's better than nothing. So far, we have successfully evacuated, as of yesterday, 20,473 foreign nationals have been evacuated. And this involves several countries. This is an ongoing process. We are receiving excellent cooperation, and it's all government effort. A lot of requests on hydroxychloroquine are already there. Several countries have made requests for this particular item, and taking into view the domestic necessities and requirements, the domestic stock availability, and keeping a sufficient buffer for our own requirement, a decision was taken by the group of ministers to release some of the medicine, surplus medicine, for export purposes. So this is again an ongoing process. Today, in the leadership of Saudi Arabia, we met in the G20 platform. I'm happy to participate in this important global forum. Few days back, Honorable Prime Minister of India addressed to the G20 leadership. Today, we have decided few things, and we are very much appreciative of this initiative of the presidency of Saudi Arabia, especially my elder brother, the Energy Minister, Royal Highness Prince Abdulaziz. India raised two specific issues in front of this global forum. The less volatility of price is good for all the stakeholders. The price should be, yesterday OPEC has taken, and OPEC Plus has taken some important decision. We endorse that. The price should be reasonable, profitable to producing country. The price must be reasonable and affordable to consuming country. India is a primarily consuming country, so we must have that balance. Reasonable and responsible price should be there. And I assure global leadership, in the leadership of Prime Minister Modi, India will continue to be the global demand center. सबसे ज़्यादा लोग हमारे यहाँ निजामुद्दीन मरकज़ में थे, उनको सब हमने आइडेंटिफाई किया, लगभग 1900 लोगों को आइडेंटिफाई किया, उनको आइसोलेशन करके उनका टेस्टिंग, उनका फैमिली का टेस्टिंग चालू किया। उसी कारण से ये हुआ है, जो संख्या अभी बाहर आ रहा है, ये अच्छी बात है। अगर टाइमली अगर हम इसको नहीं रखें तो कम्युनिटी फैलावा हो सकता है, इसीलिए इन लोगों को आइडेंटिफाई करके उनका सहयोग से अभी वो सामने से आ रहे हैं तो हम ये अचीवमेंट कर पा रहे हैं। हमारे पास अभी ठीक मात्रा में, मतलब
13,000 करीब पीपी किट है, उसी तरह कुछ 17,000 N95 मास्क है और वेंटिलेटर्स भी हमारे पास 200 करीब है। अभी कोई भी पेशेंट वेंटिलेटर में नहीं है क्योंकि हम लोगों ने जिस तरह टेस्टिंग कर रहे हैं, हमारा 4 सरकारी लैब है और 1 प्राइवेट लैब, उसमें रोज 200 के करीब हमारा कैपेसिटी है टेस्टिंग करने के लिए। इसको हम और बढ़ा सकते हैं रैपिड टेस्टिंग में। उसका हम लोग ने किट्स मंगाया, कुछ 80,000 किट्स जो रैपिड टेस्टिंग का आ रहा है हमारे पास आ रहा है। तो जो हम लोग ने आइसोलेट किया हुआ है लोगों को, जो हम जो रेड जोन बनाए हैं उस एरिया में इसको हम यूज करेंगे ताकि अर्ली डिटेक्शन हो जाए। गृह मंत्रालय ने आज फिर से राज्य सरकारों को पत्र लिखते हुए कहा है कि लॉकडाउन का एनफोर्समेंट सुचारू रूप से करें, विशेषकर आने वाले त्योहारों को ध्यान में रखते हुए। कल माननीय गृह मंत्री जी ने भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश सीमाओं की सुरक्षा की समीक्षा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के ऑफिशियल्स के साथ VC द्वारा की। उन्होंने आदेश दिया कि बॉर्डर पर सतर्कता और भी बढ़ा दी जाए, खासकर उन एरियाज में जहां फेंसिंग नहीं है और कोई भी क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट अलाउ नहीं किया जाए। बॉर्डर एरियाज में जो हमारे किसान भाई बहन हैं उनको भी COVID-19 एवं इसके रोकथाम के बारे में जागरूक करें। उन्होंने ये भी आदेश दिया कि जिला प्रशासनों के साथ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के ऑफिशियल्स कोऑर्डिनेट करें और ये इंश्योर करें कि कोई भी इनएडवर्टेंटली बॉर्डर फेंसिंग के उस पार ना जाए। लैब टेस्टिंग के बारे में हम बात करते हैं तो मेरी आप सबसे एक ही विनती है कि अगर आप देखें जनवरी में हमने एक लैब से अपना कार्य शुरू किया था, उस लैब को हमने 15 लैब तक बढ़ाया और बढ़ाते बढ़ाते आज सिचुएशन यह है कि देश में पब्लिक सेक्टर में ही 146 लैब्स हैं और 67 प्राइवेट लैब्स हैं जिनके करीब 16,000 से प्लस कलेक्शन सेंटर्स हैं। तो यह प्रोसेस भी जिस टाइप की इमरजेंसी से हम डील कर रहे हैं उस समय में भी हम देखें तो 2 या 3.5 लैब की पर डे की प्रगति से हमने लैब्स का जो गवर्नमेंट सेक्टर में ही अपस्केलिंग की है और उस समय में जबकि हम कुछ 100 की संख्या में एक दिन में एक टेस्ट कर रहे थे, आज हमारी स्थिति ये हो गई कि आज से करीब 7-8 दिन पहले जब हम 5-6 हज़ार टेस्ट कर रहे थे, अब हमने कल 16,002 टेस्ट एक दिन में किए। और उससे भी एक लिंक एक पॉजिटिव न्यूज़ मैं लाना चाहूँगा कि उसमें जो अगर टेस्ट हम देखें कि कितने पॉजिटिव आए तो करीब उसमें 0.2% केसेज ही पॉजिटिव पाए गए। तो ये फिगर डे टू डे वेरी होगी बट जस्ट टू ब्रिंग टू योर काइंड नॉलेज कि हमारा जो इन टर्म्स ऑफ इन्फेक्शन रेट अगर हमने जो सैंपल्स कलेक्ट किए हैं उसमें उतना ज़्यादा नहीं पाया जा रहा है। इसके साथ ही जैसे आप लोगों की नॉलेज में हमने रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स को भी सैंक्शन दे दिया है, जिस एरिया में जिस प्रोसेस से यूज़ करना जाना चाहिए वह डिटेल भी हमने लोगों की निगाह में लाए हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.